પાદરા ઓએનજીસી પોઈન્ટ પર ફરજ બજાવતા સિક્યુરિટી ગાર્ડનું મોત પરિવારે કરી વર્તનની માંગ પાદરામાં ગત રાત્રે પાટોદ ગામ પાસે આવેલા ઓએનજીસી પોઈન્ટ પર સિક્યુરિટી ગાર્ડ તરીકે ફરજ બજાવતા પ્રમોદ ચૌબેનું ચાલુ નોકરી દરમિયાન મોત થયું હતું જે ડેડ બોડી સરકારી હોસ્પિટલ ખાતે પીએમઆરથી લાવવામાં આવી હતી ચાલુ નોકરી પર મોત થતા પરિવારે વર્તનની માંગ સાથે ડેટ બોડી સ્વીકારવાનો ઇનકાર કર્યો છે ये 217 नंबर पॉइंट पे पात्रा में जॉब कर रहे थे ओ एन के पॉइंट पे ऑन ड्यूटी इन्होंने एक्सपायर हो गए जब टैंक के पास इनकी डेड बॉडी गिरी हुई मिली है उसके बाद से ये हम लोगों ने इनको वहाँ से इनके सुपरवाइजर के द्वारा पात्रा हॉस्पिटल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लाया गया जिसके बाद से कुणाल जी हमें मिले जो जिन्होंने और भदौरिया जी ने इन्फॉर्म किया कि ये मृत हो गए उसके बाद से ये लोग कोई भी रिस्पांस नहीं कर रहा है डेड बॉडी छोड़ के ये लोग चले गए हैं यहाँ से और अपना वो भी नहीं कर रहे हैं फोन करने पे बोल रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं अभी चार घंटे से पोस्टमार्टम भी हो चुका है बट ये लोग कोई भी रिस्पांस लेने को तैयार नहीं है ना ही ओ नहीं इनकी चेकमेट कंपनी जो है सिक्योरिटी की वो कोई भी रिस्पांस लेने को तैयार नहीं है अब आप बताइए कि हम लोग कहाँ जाए किससे जो भी सर हमारी मुआवजा बनता है और इनके बच्चे की नौकरी है उसकी मांग है ताकि हमारी जो भी उनके परिवार इसी के ऊपर यही जॉब के ऊपर निर्भर था उसकी वजह से जो भी हमारा भत्ता बनता है मुआवजा बनता है इनके परिवार के भरण पोषण के लिए वो दिया जाए जयप्रकाश त्रिपाठी